Alright, hey guys, welcome back. It's been like almost or more than 2 months since I've uploaded a single video on this channel. Yeah, it's been very long. Yeah, I was really busy with examinations, college and studies. So yeah, I'm back right now, and probably from January onwards, 2018, I'll be uploading regularly. So probably like 1 or 2 vlogs per week. So yeah, that's just an update, and enjoy this video. It was at this moment that he knew. He fucked up. ठीक हूँ, मेरे को कुछ नहीं कहो। I'm fine. हाँ, वो अभी आ रही रहा। Sit down for a bit. Yeah? Sit down. Yeah, I'll loosen up for a bit. Yeah, by the camera. भाई पानी लो। नहीं, I'm fine. Nothing happened. You just fell off. Push कर पीछे. I'm fine. Nothing happened. Cool. कैमरा चालू है क्या? कैमरा देखना. हाँ चालू. ये रुक जाओ एक सेकंड. न्यूट्रल पे डालना पहले. न्यूट्रल पे डाल. अबे यार. शिफ्टर टूट गया क्या? क्लच दबा. रुक. हाँ छोड़. बस. स्टैंड डाल दे. हाँ. ज़्यादा मत डाल. लगा नहीं ना तेरे को? मेरे को कुछ नहीं हुआ. ग्लव्स ने बचा दिया मेरे को इस बार. ग्लव्स कहाँ तेरा? उधर नीचे पड़ा है. तू ऐसे ही हिट कर रहा है? हाँ? तू यही करके हिट कर. ये बार मैं ऐसे गिर रहा था. मैं वीडियो साला नहीं लिया. तू लिया ना? इसका क्या चालू था? तू लिया? फोटो लिया क्या? फोटो नहीं लिया मैं. फर्स्ट शॉट पे डालने का ना ऐसे. नहीं, अरे क्या फर्स्ट शॉट पे डालने का. इधर गिर तो गिरा तो मैं शॉक हो गया तब. ये देख ना, इसके बाद ये आया नीचे गया. घर आया क्या? फोटो नहीं, पर गिरा नहीं. नहीं गिरा हुआ नहीं आया. ये चालू.